एयरवे सक्शनिंग, एक ऐसी क्लिनिकल स्किल जो किसी की जान बचा सकती है। जरा सोचिए, एक मरीज की सांसें अटक रही हैं और बस एक सही कदम उसकी जान बचा सकता है। क्योंकि सक्शनिंग एक दो-धारी तलवार की तरह है, ये जान बचा भी सकती है और नुकसान भी कर सकती है। तो सबसे जरूरी सवाल यही है, इसे कब और कैसे करना है। तो सबसे पहला स्टेप है असेसमेंट। इन क्लियर संकेतों को देखे बिना कभी सक्शन ना करें। और हाँ, ये एक बहुत मॉडर्न अप्रोच है। सक्शन तभी करें जब जरूरत हो, घड़ी देखकर नहीं। चलिए अब तैयारी की बात करते हैं। इक्विपमेंट, पेशेंट को समझाना और सही पोजीशनिंग, ये सब जरूरी है। अच्छा, अब आते हैं सबसे जरूरी चीज पर, सक्शन प्रेशर। इसे सही सेट करना बहुत जरूरी है। एडल्ट्स के लिए ये रेंज है 100 से 150 mmg, बस इतना ही। तो सब तैयार है, पोजीशन भी एकदम सही। तो क्या आप कैथेटर इंसर्ट करें? नहीं, एक मिनट रुकिए। सबसे जरूरी स्टेप तो अभी बाकी है। पहले पेशेंट को प्री ऑक्सीजनेट करना है। याद रहे, कैथेटर डालते समय सक्शन ऑफ रहेगा। सक्शन सिर्फ निकालते हुए हल्के से घुमाते हुए करना है। पर एक बार में कितनी देर के लिए, ये ड्यूरेशन याद रखना बहुत जरूरी है। हर एक पास सिर्फ 10 से 15 सेकंड का होना चाहिए, इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं। और हर पास के बाद कम से कम 30 से 60 सेकंड के लिए पेशेंट को फिर से ऑक्सीजन दे। प्रोसीजर के बाद इन चीजों को लगातार मॉनिटर करें और सही से डॉक्यूमेंट करना ना भूलें। चलिए अब उन आम गलतियों की बात करते हैं जिन्हें हमें अवॉइड करना है। तो यह है आज की बेस्ट प्रैक्टिसेस, मतलब जरूरत के हिसाब से सटीक केयर। तो अगली बार जब भी आप सक्शन करें तो खुद से बस ये एक सवाल पूछें, क्योंकि सही वक्त पर किया गया एक्शन सिर्फ आदत में बार बार करने से कहीं बेहतर है।